यार माँ बाप सफल होने का इंतज़ार कर रहे हैं, इसलिए आप अपनी जिम्मेदारी को समझें और सफल होकर दिखाएं। और अगर आज आप 6 घंटे पढ़ने के लिए तैयार नहीं हो तो कल 12 घंटे काम करने के लिए तैयार रहना। इसलिए खुद को तो बदलना ही पड़ेगा दोस्त, क्योंकि जब तक आप खुद को नहीं बदलोगे तब तक ज़िंदगी में कुछ नहीं बदलेगा। इसलिए हर उस चीज़ से नाता तोड़ो जो तुम्हें सफल होने से रोक रही है, क्योंकि अकेले चलना पड़ता है सपनों की राह